नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल धन्वंतरी आयुर्वेदा। कफ और कोल्ड एक ऐसी बीमारी है जो किसी को भी कभी भी हो सकती है। अगर आप सोचते हैं कि यह बीमारी सिर्फ सर्दियों में ही होती है तो आप गलत हैं। यह लोगों को आए दिन परेशान करती है। इसमें लोगों के मुंह में बार बार खांसी के जरिए कफ आता है जो कभी कभी तकलीफ देह भी होता है। कफ का आना अच्छी बात नहीं, क्योंकि जब यह सूख जाता है तो आपके छाती में जाकर जमने लगता है, जिसे निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ऐसे में डॉक्टर सिर्फ ऑपरेशन के सहारे ही निकाल पाते हैं। कफ क्या है? कफ पूरी तरह सामान्य है। कफ से गले को साफ करने और अन्य परेशानियों को दूर करने में मदद मिलती है। हालांकि लगातार खांसी कई परेशानियों को भी लाती है, जैसे कि एलर्जी, वायरल संक्रमण। यह जीवाणु संक्रमण कभी कभी आपके फेफड़ों से संबंधित किसी भी चीज की वजह खांसी या कफ नहीं होती है। गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स रोग GERD भी एक खांसी पैदा कर सकता है। आप दवाइयों के साथ सर्दी, एलर्जी और साइनस संक्रमण के कारण खांसी का इलाज कर सकते हैं। बैक्टीरियल संक्रमणों को एंटीबायोटिक दवाओं की आवश्यकता होगी। हालांकि जो लोग दवाइयों से बचना पसंद करते हैं, हम उनके लिए कुछ घरेलू लेकर आए हैं। ध्यान रहे, अगर आप एक हफ्ते से अधिक खांसी और कफ की बीमारी से परेशान हैं तो तुरंत अपने पास के डॉक्टर को दिखाएं और दवाई शुरू करें। इस बीमारी से बचने के लिए कुछ घरेलू उपचार भी हैं जो आज साहिरज्ञान.com आपको बताने जा रहा है। कफ निकालने के उपाय। पानी ज्यादा पिएं। जुकाम और कफ से परेशान लोगों को जितना हो सके लिक्विड डाइट लेना चाहिए। खूब पानी पिएं और तरल चीजें लेते रहें। कफ को आसानी से निकालने के लिए बेस्ट होगा कि आप गर्म पानी, सुपारी का सेवन करें। यह कफ को ढीला करने में मदद करते हैं। वहीं कैफीन और अल्कोहल का सेवन बिल्कुल भी न करें, क्योंकि इनसे यूरिन अधिक होती है और शरीर का फ्लूइड कम हो जाता है। कफ निकालने का उपाय है पुदीना। भाप लेने से कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। यह आपके शरीर को आराम भी देता है। वहीं अगर आप भाप के पानी में यूकोलिप्टस के तेल या पेपरमिंट ऑयल की 2 बूंद डाल लें तो इससे कफ की जकड़न तेजी से खुल जाती है और वह अपने आप बाहर आने का रास्ता खोज लेती है। पेपरमिंट या पुदीना की पत्तियों को उसके उपचार गुणों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता है। यह कफ निकालने का बेहतरीन उपाय है। पुदीना में मेंथोल ने गले की पीड़ा को कम करता है और डिंगेंस्टेंट के रूप में कार्य करता है, जिससे बलगम को तोड़ने में मदद मिली। आप पुदीने की चाय या फिर स्टीम बाथ के जरिए पुदीना वाष्प इनहेल करके इसके लाभों को प्राप्त कर सकते हैं। स्टीम बाथ करने के लिए 150 मिलीलीटर गर्म पानी में पेपरमिंट तेल के 3 या 4 बूंदों को डालें। अपने सिर पर एक तौलिया रखकर और सीधे पानी के ऊपर गहरी सांस लें। आपको जरूर फायदा मिलेगा। स्पाइसी डाइट खाने से बचें। जब आपको कफ की शिकायत हो तो ऐसे में ज्यादा मसालेदार खाना या तला हुआ कुछ भी खाने से बचें। मसालेदार खाना आपके कफ को और बढ़ाने का काम करेगा, जिससे तकलीफ बढ़ेगी। विटामिन से भरपूर चीजें खाएं। विटामिन ए और ई से भरपूर जितने भी डाइट हैं वह खाना शुरू कर दें, क्योंकि यह जल्द से जल्द आपके कफ और जुकाम के संक्रमण को खत्म करने और आपकी प्रतिरोधी क्षमता को बढ़ाने में मदद करते हैं। लहसुन और शहद। 3 से 4 लहसुन के जवे लें, फिर उन्हें बारीक बारीक काट लें और शहद में मिलाकर खाना शुरू कर दें। रोजाना कोशिश करें दिन में 2 बार 1 चम्मच इस मिश्रण का सेवन करने की। कफ को निकालने के अन्य उपाय। शहद, दालचीनी और नींबू को गुनगुना गर्म करके इसका सिरप बना लें। इसे पीने से इससे कफ आसानी से निकल जाएगा। इसके अलावा आप नियमित रूप से आंवले का सेवन करेंगे तो आपको फायदा होगा। कफ होने पर चाय को तुलसी, काली मिर्च और तेज व गर्म मसाले डालकर पकाएं और इसे दिन में जरूर पिएं। आप मसाला चाय भी पी सकते हैं। गर्म सलाइन पानी से गरारा करने से भी कफ में राहत मिलती है। ड्राई एयर, परफ्यूम, स्मोक या धूम्रपान करने वाले लोगों से दूरी बनाकर रखना चाहिए। अदरक और शहद भी है कफ निकालने का उपाय। कफ निकालने के उपाय में एक अन्य उपाय यह है कि अदरक और शहद का सेवन कीजिए। आयुर्वेद में अदरक और शहद रोग निवारण के लिए एक औषधि का दर्जा दिया गया है। बहुत से घरेलू नुस्खे और आयुर्वेदिक उपायों में एक दवा के रूप में आज भी इस्तेमाल किया जाता है। अदरक के सेवन से सर्दी खांसी में फायदा होता है और श्वसन प्रक्रिया ठीक हो जाती है। 100 ग्राम अदरक को कूट लें। 2-3 चम्मच शहद को उसमें मिला लें। इस पेस्ट को 2 चम्मच दिन में 2 बार लें। समस्या दूर हो जाएगी।
तो उम्मीद करता हुआ आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।